चंडीगढ़ विच्चों पढ़दे दे पिछे 55-56 सालां तों एक साजिश चल रही है। अठाई पंजाबी पिंड उजाड़ के चंडीगढ़ पंजाब की राजधानी वजों वसाया सी, ना तो चंडीगढ़ पंजाबियों नूं मिलिया ते इहदे उल्ट चंडीगढ़ विच्चों पंजाबियों की मां बोली भी खोली। ये पिछले कई सालों तो अपनी मां बोली नूं अपने घर विच मानता देने लई संघर्ष कर रहे ने। जे इत्थों मां बोली खत्म हो रही है तो आने वाले टाइम च पंजाब पंजाब भुल जाए भी साढ़े कोल ये मां बोली रह जाएगी। बाबा साधु सिंह जी, ताकत जिहड़ी लगदा नहीं भी जिहड़े हाकम ने जिन्हां कोलों मंग मनवाउणी है उन्हां अगे बहुत ही मजबूत नहीं लगती। चंडीगढ़ वास्ते पंजाबियों दियां उन्हां दे मूहां विच्चों स्कूलां चों जिहड़ा माहौल बनिया दफ्तरां चों मां बोली खोली तो मां नूं तड़फ नहीं हुंदी। फिर चाहिदा तो यह भी अज तुहाडे कोल मूँह च मंग हुंदी भी सानू पेंशन दिओ, सानू बुढ़ापे च सांभो। अज भी तुहानू इस अवस्था च भी मां बोली की गल करनी पै रही, मंग करनी पै रही। ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਵੀ ਚੁਣ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸੌਂ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਏਸੀਆਂ 'ਚ ਸੌਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸੌਂਦੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਇਹ ਬੋਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਟੀਕਾ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੈਂਟਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਚੁਣ ਕੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬੇਰਹਿਮੀ ਗੱਲ, ਕਈ ਪਿੰਡ ਉਜਾੜੇ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ 11 ਪਿੰਡ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬੇਰਹਿਮੀ ਗੱਲ ਉਜਾੜੇ ਆ ਵੀ ਦੂਏ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਐਤਕੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਹੇਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਗਿਆ। ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚੋਣ ਮਨੋਰਥ ਪੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਨੇ ਬੜਾ ਕੁਛ ਸਿਖਾਤਾ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਸ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਦੀਵਾ ਜਲਾ ਰਹੇ ਸੀ ਅੱਜ ਮਿਸਾਲ ਬਣਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਭਾਂਪੜ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣੂਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਮਾੜਾ ਚੈਲੰਜ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਵੀ ਇਹ ਧੱਕੇ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੇ, ਪਿੱਛੇ ਦਮੇ ਧੱਕੇ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਏ, ਮੂੰਗੀ ਖਾਣੀ ਪਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਫਿਰ ਖਾਣੀ ਪਊਗੀ। ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਅਸੀਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਂ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮਿੱਠੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੀਡਰ ਚੁਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਭੇਜ ਦਿਓ, ਇਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 'ਚ ਆ ਕੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਇਹ ਏਸੀਆਂ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਇਹ ਬੋਲੀ ਸੈਂਟਰ ਦੀਆਂ ਬੋਲਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਕੋਲ ਗਿਰਵੀ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨੇ ਵੇਚ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਜਾਗ ਰਿਹਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮੰਗਾਂ ਲੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿੱਚੀਆਂ ਫੜਨਗੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀਆਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗਿੱਚੀਆਂ ਅਸੀਂ ਫੜਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਵੱਖਰੇ ਰੂਪ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪਰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਹੱਲੋ ਮਾਜਰਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਪਿੰਡ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਹੱਲੋ ਮਾਜਰੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪਰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰਦੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ 55-56 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸਾਜਿਸ਼ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਜਿਸ਼ ਕੀ ਹੈ? ਸਾਜਿਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ 28 ਪੰਜਾਬੀ ਪਿੰਡ ਉਜਾੜ ਕੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਵਜੋਂ ਵਸਾਇਆ ਸੀ, ਨਾ ਤਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਉਲਟ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚੋਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਵੀ ਖੋਲੀ, ਭਾਵ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਚੱਲ ਗਈ। ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਜੇ ਚਿਹਰੇ, ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮਾਨਤਾ ਦੇਣ ਲਈ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਰੈਲੀਆਂ, ਕਦੀ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ, ਕਦੀ ਧਰਨੇ, ਕਦੀ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੇ
ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਵੱਲ ਗੌਰ ਨਾ ਕੀਤਾ ਤੇ 31 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਜਪਾਲ ਦੇ ਘਰ ਵੱਲ ਕੂਚ ਕਰਕੇ ਔਰ ਮੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਦੇਵੀ ਦਿਆਲ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੰਜਾਬੀ ਮੰਚ ਦੇ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਨੇ ਔਰ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਘੁੰਮ ਕੇ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਹੋਕਾ ਦੇਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਵੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਸਾਡੀ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਹੁਣ ਫਿਰ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦਾ ਹੋਕਾ ਲੈ ਕੇ ਹੱਲੋ ਮਾਜਰੇ ਆਏ ਜੇ, ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਆਸ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਯਕੀਨ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ 55 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ ਇਸੇ ਰੌਲੇ 'ਚ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੰਜਾਬੀ ਮੰਚ ਵੱਲੋਂ ਜੀ ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਇਹ ਕੀਤਾ ਕਿ 31 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਰਾਜ ਭਵਨ ਵੱਲ ਮਾਰਚ ਕਰਨਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਰਾਜ ਭਵਨ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਨਾ। ਇਸ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਲਈ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਔਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੰਜਾਬੀ ਮੰਚ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੰਗਾਰਾ ਵੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਮੱਖਣ ਮਾਜਰਾ ਮਨੀ ਮਾਜਰੇ 'ਚ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਹੱਲੋ ਮਾਜਰੇ 'ਚ ਬੈਲਾਣੇ 'ਚ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਏਪੁਰ ਕਲਾਂ 'ਚ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਮੌਲੀ ਜੱਗਰਾਂ 'ਚ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੰਗਾਰਾ। ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੈਂਕੜ ਵਾਲੀ ਇਹ ਆਸ ਬੜੀ ਜਿਗਰਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਜੇ, ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ, ਕਿੱਥੇ ਰੁਕੀ ਆ ਗੱਲ? ਬਹੁਤ ਅਫੀਸਰ ਹੰਕਾਰੀ ਆ। ਹੰਕਾਰੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹੰਕਾਰੀ ਕਦੇ ਹਾਰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਸਮਿਆਂ 'ਚ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੰਕਾਰੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਦਬਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਹੰਕਾਰੀ ਲੋਕ ਝੁਕੇ। ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹੰਕਾਰੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਟ ਵੀ ਵੱਜੂਗੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਦੀ ਏਕਤਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋਊਗਾ ਔਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰਚੰਡ ਸ਼ਕਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬਣੇਗੀ ਜਿਹਨੂੰ ਇਹਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਕਿ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ। ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਤ ਆਸ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਬੜਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤਾਕਤਵਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਬਾਬਾ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਹ ਤਾਕਤ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਹਾਕਮ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗ ਮਨਵਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਬਹੁਤੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ? ਠੀਕ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰ ਟਾਈਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੰਘ ਗਿਆ ਸਾਡੀਆਂ ਆਸਥਾਂ ਨੂੰ, ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਊਂਗੇ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੰਗ ਹੈ ਸੱਚ ਹੱਕ ਕੀ ਮੰਗ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਇਹ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਰਚ ਰਹੀਆਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਹਾਦ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਬੈਂਕ ਥਾਈ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣਾ ਰੱਖਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਇਸ ਖਿੱਤੇ ਕੀ ਬੋਲੀ ਕੀ। ਜਦ ਇਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਪਹਿਲਾ ਤਰਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਬਣਿਆ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਰਾਜਧਾਨੀ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸਤੇ ਬਣੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹਰੇਕ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਲਾਗੂ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਲਾਗੂ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ 66 ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਹੋਣੇ ਕਰਕੇ ਹਰਿਆਣਾ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਇਸ ਨੂੰ UT ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਇਹ UT ਜਿਹੜਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਨਾ ਇਹੀ ਬੜੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਇਹ ਬੜੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਸੈਂਟਰ ਕੇ ਦੀਨ ਇਸ ਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਹਰੇਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਧੱਕੇ ਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬੋਲੀ ਕੇ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ, ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਕੇ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ, ਸਾਡੀ ਲੁੱਟ ਖਸੁੱਟ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਲੁੱਟ ਖਸੁੱਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸ਼ਹਿਰ ਉਸਰੇਗਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਬਣੇਗੀ, ਉਹ ਭਲਾਵਾ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਲੀਪੋਪ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ 28 ਪਿੰਡ ਉਜਾੜੇ, ਕੌਡੀਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਦੇ ਜੇ ਖੇਤੀ ਵਾਲੀ ਜ਼ਮੀਨ ਖੋਲ੍ਹੀ, ਕਬਾੜ ਦੇ ਭਾਅ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਖੋਲ੍ਹੇ, ਉਹ ਉਜਾੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਖਮ ਭਰ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ? ਦੇਖੋ ਉਹ ਜ਼ਖਮ ਤਾਂ ਭਰਨੇ ਵਾਲੇ ਕਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਉਜਾੜਾ ਕਦੀ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਭੁੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਉਜਾੜੇ ਤਾਂ, ਔਰ ਉਜਾੜੇ ਕਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਤਰੀਕਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੀ ਵਰਤਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਤਰੀਕਾ ਇੰਨੀ ਬੇਰਹਿਮੀ ਗੱਲ, ਕਈ ਪਿੰਡ ਉਜਾੜੇ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ 11 ਪਿੰਡ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਬੇਰਹਿਮੀ ਗੱਲ ਉਜਾੜੇ ਹੈ ਵੀ ਦੂਸਰੇ ਦੌਰ 'ਚ ਦੂਏ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤਾਂ ਜਮਾਂ ਹੀ
सफाई करी उनकी, ना आबादी के उनके पैसे दे, ना उनका गांव बसिंदा बसने का कोई हीला करया। जेड़े पहला सतारा थे उन्होंने तो अलाटमेंट भी हुई थी जमीना जमुना की यार घर की मुसलमाना दिन जमीना जब खाली पीया, पर 11 गैल तो वो करया जेड़ा मत झल नहीं होया। उसी करके हमें फिर लड़ाई करी थी पिंडा रखने बात, वो चलो थोड़े बहुत असं कामयाब हो पिंड रहे हैं, पर पिंड हूँ अपनी होंद दिखा नहीं रहे जितना। हूँ तो पंचायत भी गई, कौंसलर आ गए, पंचायत गई, पंचायत तो बिना पिंड की होंद नहीं मैं समझ रहा। चलो आप बाद गल करते हैं, इतने कुछ महिलावान भी ने। मैडम तुम बहुत बारी देखा तो नारे ला रहे जो माँ बोली दे जेडे पुत्तां धीआं ने चंडीगढ़ वास्ते पंजाबियों दियाँ, उन्होंने मूँह विचों स्कूलों चो जो माहौल बनया दफ्तर चो माँ बोली खोली तो माँ को तड़फ नहीं होंगी? फिर देखो तड़फ जरूर होंगी है, असी कोशिश भी यही करी जा कर रहे हैं। असी हर पिंड पिंड जाके सैक्टर भी जाके जड़िया उत्थे गुरु घर दियाँ कमेटियां उन्होंने भी असी बेनती करते हैं। तो मैं समझती हाँ कि जदों का असी मैं तो थोड़े समय तो इस लड़ाई में आई हाँ, साढ़े बजुर्ग लंबे समय तो ये लड़ाई लड़ रहे हैं, तो पिछले समय तो मैनू हुण लगता है कि साढ़े नाल बहुत सारे लोग जुड़ रहे हैं। दर्द जरूर आता है पर साड़ी कोशिश जारी है, असी इस जंग नू जरूर जितांगे। मैं थोड़े चैनल दे माध्यम राही कुछ होर भी दसना चाहनी हाँ, साड़ियां जड़ां पंजाब नाल जुड़ियां, पंजाब दे भी किसी भी सियासी पार्टी ने अपने चोण मनोरथ पत्र दे विच ना पंजाबीयत की गल की है, ना पंजाबी की गल की है, ना चंडीगढ़ की गल की है। ये भी सानू बहुत वड्डा रोस है। हुण देखो जदों भी उन्हां दी पंजाब दे विच कोई भी सरकार आएगी असी इत्थों जाके उन्होंने ये सवाल जरूर करांगे की गल तुसीं ये पंजाब की राजधानी बनाई सी, पंजाब की राजधानी तो खोई खोई ये पंजाबी बोलते खित्यां नूं कट के राजधानी बनाई सी, साड़ी मां बोली भी खोई की गल, उह थानूं दर्द नहीं आउंदा? क्या जांदा भी जिहड़े चंडीगढ़ पंजाबी रहिंदे ने उन्होंने नानके पंजाब है, तो जे पंजाब वाले तुहानूं भुल गए तो फिर किवें मां बोली लागू करा लो? क्योंकि यह सरकार ने करनी है, केंद्र की सरकार है, चंडीगढ़ प्रशासन है, जदों सरकार सरकार के विरुद्ध नहीं खड़ूगी ताड़ी बात सुनी जाऊगी, सो नानके क्यों भुली जाते हैं? क्योंकि देखो जिहड़े चंडीगढ़ दे कोई भी मंत्री कोई भी बन के आने हैं वो चंडीगढ़ ही आके रहने हैं, तो उन्होंने क्यों नहीं है भी असी अपने खिते वाल चले जाइए, उन्होंने तो चंडीगढ़ के साढ़े पिंडा दे विच आके देखण साड़ी की हालत बद तो बदतर बनी हुई है। तो अज जिहड़े मैं देखदी हाँ भी जिहड़े पिंडा दे विच पंजाब दे पिंड है वो साढ़े चंडीगढ़ के पिंडा नालों ज़्यादा वधिया तरीके नाल उन्हां दीआं गलियां नालियां सब कुछ बनिया। असी की है असी सिर्फ गलियां नालियां तक ही सीमित होकर रह गए, असी जदों भी कोई सरकार आनियाँ असी उन्हां नाल सिर्फ अपनियां गलियां नालियां बना दो यही मंग करते हैं। असी उन्हां तों अपने बच्चियां दी पढ़ाई असी सारे पासे तो इस तरह असी सब तो वड्डी मंग असी अपनी जदों माँ बोली दी करांगे तो वह भी समझणगे कि इन्हां नूं जाग आ गई है। एक बजुर्ग भी बैठे उन्हां नूं पुछदे हैं, तुसीं सारे बैठे रहो कोई नहीं सारी उम्र हंडाली, तो चाहिए तो यह भी अज तुहाडे कोल मूँह च मंग हुंदी भी सानूं पेंशन दिओ सानूं बुढ़ापे च सांभो, अज भी तुहानूं इस अवस्था च भी माँ बोली की गल करनी पै रही मंग करनी पै रही? इत्थे बाबा साधु सिंह बोले कि उहदे च अद पचदा साडा भी कसूर हैगा जिस करके असीं पिछड़ जाने हैं। इत्थे अज तो 3 साल बैक पछा तुहानूं पता है राजनाथ सिंह सेंटर गृह मंत्री आए सी, मंग कीती सी तुसां पंजाबी लागू दी, उन्हें यह आवाज़ दिती सी मैं सुनिया भी तो अखबार से भी पढ़िया कि तुसीं चिट्ठी पत्र उत्थे पंजाबी च दो ताड़ा लिया जाएगा, इन्हें दिता नहीं उन्हें लिया नहीं, तो वो जिस तरह सारे ने कहा मम्मी कहना अद्धों तो बहुता कसूर साडा, वो जो एक सेंटर गृह मंत्री कह गया कंट्रोलर कि तुं इतों के गवर्नर तू पता कि तुम चिट्ठी पत्र जिन्ना वा पंजाबी दो वो लिया जाया करेगा, ये आप ही नहीं दे रहे थे अपना कहता कसूर है। बाकी चंडीगढ़ प्रशासन ठीक है पंजाबी गलत ने। अपने सुखजीत जी तुम चंडीगढ़ पंजाबी मंच के प्रधान जे लंबे समय तो संघर्ष कर रहे जे, तुम ये दसो पहलों भी क्यों नहीं पंजाबी भाषा लागू हो रही? देखो ये साडे लीडर की एक कह सकता भी नलक्की है
भी जिहड़े साडे पंजाब दे खासकर तुहाडे माध्यम राही कह रहे हैं भी ये पंजाब दे लीडरां ने अज क्योंकि साडे पंजाब दे टुकड़े हुंदे रहे साडियां राजधानियां खोंदे रहे असीं फिर भी सुत्ते रहे लाहौर खोली शिमला खोली हुण इह चंडीगढ़ है ये भी साडे जिहड़े अज दे लीडर ने मैं कह सकदा चाहे वह अकाली दल दे चाहे कांग्रेस दे ने इन्हां ने कदे चंडीगढ़ बारे सोचे नहीं कदे वोटां दे टाइम इन्हां नूं चंडीगढ़ दा हेज़ दा जागदा उस तों बाद खत्म है ऐतकी तां मैं इलैक्शनां च इह वी देखदा रहा भी इन्हां नूं चंडीगढ़ दा हेज़ भी नहीं जागिया माँ बोली चंडीगढ़ की एक पासे है मैं यही गल है भी भुल गए और आने वाले टाइम से सानू ए लग रहा है असी चंडीगढ़ के लोग हाँ चंडीगढ़ मैं असी तो मिठी जेल च रह रहे हैं पंजाबियों कह रहे हैं भी पंजाबी जिहड़े तुसी लीडर चुन के इत्थे चंडीगढ़ भेज दिओ ये चंडीगढ़ च आके चंडीगढ़ दियाँ इन्हां एसिया च बैठ के ये बोली सेंटर दियाँ बोलदियां ने और ये तुहाडी धरती नूं फिर सेंटर के कोल गिरवी रख रहे हैं बेच रही ने पंजाब की धरती को आने वाले टाइम सानू ए दिख रहा जिवें अज मुद्दा चल गया जी नगल डैम का भी वह भी गया मैं कहना भी आने टाइम पंजाब भी थोड़ा हाथों निकल जाना जिस तरह के हालात चल रहे हैं पर नहीं असी पंजाबी हाँ जी अणखियाँ कितने ना कि साडा खून खौलदा है तो अज असी थोड़े माध्यम राही पंजाब नूं जगा कह आवाज़ दे रहे हैं भी आओ 31 मार्च में आ राजधानी नूं सांभलो इसकी माँ बोली जे इत्थों माँ बोली खत्म हो रही है तो आने वाले टाइम पंजाब भुल जाए भी साढ़े को माँ बोली रह जाएगी जे राजधानी खत्म होगी सो इस करके राजधानी में पंजाबी माँ बोली लागू कराने लई आओ सारा पंजाब इकट्ठा हो जाओ 31 मार्च में ता कि ना जिहड़े महाराज गुरु नानक साहब कहिंदे राजेसी मुकदम कुत्ते जाए जगायण बैठे सुते इन्हां नूं सुत्तियां नूं जगाइए भी साडी इह संविधानक हक है कोई नजायज़ मंग नहीं साडी माँ बोली जिहड़ी तुसीं साडे तों खोह ली है इस खित्ते दी बोली है उह खित्ते दी बोली सानूं वापस कर दिओ सुखजी जी तुम एक माँ बोली की गल कर रहे जी पिछले कई सालों तो एक डेपुटेशन कोटे का बड़ा रौला वो ये भी पंजाब चो 60% मुलाजम अधिकारी इतने आने कई सालों तो वह भी खो लिया लगता नहीं गा भी जो भी खो लिया तो ताड़ी आवाज़ जी पंजाबियों की है वो चंडीगढ़ च सुनी नहीं जाती पंजाब चंडीगढ़ च नुमाइंदगी नहीं रही तो की बनूगा देखो आने वाले समय से लोग जाग रहे हैं जी किसान अंदोलन ने बड़ा कुछ देता सानू और लोगों को एक सोचन लग पे है जब तुम डेपुटेशन के सारे मुद्दे चंडीगढ़ च मैं उही कह रहा भी हौली हौली चंडीगढ़ जो पंजाबी तो खत्म करते जा रहे हैं और साडे लीडर ने जिहड़े पंजाब तो भी चुन के आ रहे हैं सौं रहे हैं वो आके इत्थे एसिया च सौं जाते हैं और सौंदे भी क्या है बोली उन्हां दी बोल जाते हैं और इहो जिहा टीका लाते हैं सेंटर गौरमेंट इन्हां दे भी इह पंजाबी नूं भुल जाते हैं पंजाब की राजधानी नूं भुल जाते पंजाब लोगों की जिन्हों तो चुन के आ उन्हां नूं भुल जाते हैं सो ये हालात ने बने हुए ने पर ठीक है जी लोग जाग रहे हैं किसानी अंदोलन ने बड़ा कुछ सिखाता अज असी आस है साडे बजुर्ग जिहड़े कदे दीवा जला रहे से अज मिसाल बनते जा रहे हैं भांबड़ जरूर बनूगा ये सानू उम्मीद है भी नौजवान जाग रहा है वो अपनी मंगा लैके इन्हां दी गिच्चियां फड़नगे लीडरां दीआं खास करके पंजाब दे लीडर चाहे नवीं सरकार भी इन्हां दी भी गिच्चियां असीं फड़ांगे भी तुसीं पंजाबी च वोटां मंग के आए हो इत्थे आके अंग्रेजी बोलदे हो चंडीगढ़ च आके इत्थे चंडीगढ़ च पत्र विहार तुसीं सारा अंग्रेजी च करदे हो आने वाले समय से लीडर जागणगे पंजाब जागूगा लीडरां नूं जगावांगे और इत्थे दे प्रशासनिक अधिकारियों नूं भी जगावांगे भी साडी मंग है पंजाबी असीं लागू करावांगे बाकी सारा डेपुटेशन सारे विच आ जाणगे फिर गुरचरणजीत सिंह जिहड़े नवें नवें कौंसलर बने ने पहलों तो तुहानूं मुबारकां तुहानूं भी बहुत बहुत मुबारकां कारपोरेशन च तुसीं पैर रख्या अज पंजाबी मंच दे प्रोग्राम च भी आए जे हुण तां कारपोरेशन दा जिहड़ा कारव्यार किवें लगा तुहानूं पंजाबी उत्थे कुछ हैगी है जां उत्थे भी नुकरे लगी पहला तो मैं थोड़ा बहुत धन्यवाद करदा कारपोरेशन हाउस के विच मैं देखा भी पंजाबी का दबदबा है असी 15 कौंसलर ने पंजाबी च सहु चकी फिर साढ़े मेयर साहब हाँ 35 में 15 ने पंजाबी च सहु चकी फिर मैं धन्यवाद करना चाहना थोड़े माध्यम से मेयर साहब का भी उन्हें जिन्ना भी मता था सारा पंजाबी च पढ़िया कुदरती मेयर भी पंजाबन हाँ पंजाबन है तो पंजाबी च करया उसने जो अज तक मैं देखता आ रहा भी पंजाबी का उत्थे दबदबा हैगा और असी इसी बरकरार रखूँगे इसनों मतलब होर जगाऊंगे अगे मैं अपनी ड्यूटी पूरी निभाऊंगा भी पंजाबी नूं आपां मतलब पूरी पंजाबी भाषा पूरी लागू कराऊंगे पूरा जोर दोंगे जी तुसीं कौंसलर ते हुण बणे जे पंजाबी जे तुसीं जद्दी दे इत्थों दे वसनीक जदों पंजाबी भाषा किते दिसदी नहीं कि ना दफ्तरां च ना स्कूलां च ते किद्दां लगदा भी इह कोई साजिश है नवीं पौंद नूं खत्म करन दी पंजाबियां दी जां की है इक मेरा ख्याल भी जिहड़े बड़े लीडर है ना साडे इह सानूं खत्म करने पर तुले वे आ दुख इन्ना आता भी जब असी देखते हैं भी साड़ी पंजाबी खत्म होंदी जा रही है बहुत दुख होंदा वीर जी बहुत ज़्यादा दुख होंदा तां इसनों असी हुण मतलब सारा हुण जिहड़ा 31 मार्च नूं प्रोग्राम रख्या
मैं बढ़ चढ़ के बंदे लेकर जाऊँगा और ये पिंडा मैं बंदे कढ़ूंगे असी पूरा साथ दूंगे पूरी पंजाबी बारे आप धरने प्रस्थान कर शर्मा जी तुम कई बार ये जिक्र किया भी साढ़े संविधान बड़ा स्पष्ट है भी जेडे भी खिते की जेडे भी स्टेट की जेडे भी यूटी की जेडे लोग बोली बोलते हैं माँ बोली है उ सरकारी भाषा होनी चाहिए संविधान तुम्हें राइट दिता यह हक दिता पर संविधानक हक जो क्यों नहीं मिल रहा 55 साल का तो कारण की है कारण यह स्पष्ट है कि जिन जेडे साढ़े ते राज करते हैं उन्हों का मन ही बेईमान है वो खेतरी भाषावान महत्व भी नहीं देंगे वो उस भाषा को महत्व देना चाहते हैं जी अंग्रेज़ों की भाषा जी अंग्रेज़ों की भाषा इन्होंने अपना ली तो जी का प्रचार करते हैं इस वास्ते उन्होंने जेडे मन है वह बेईमान है वो पंजाबियों को खेतरी भाषावान दबाना चाहते हैं लेकिन पंजाबी लोग जोड़े है जागे हुए हैं तो बाबा जी ने कहा कि दीवा सी हूँ मिसाल है तो बिल्कुल भांबड़ यदा मचूगा यदा तो 31 मार्च में भी जोड़ा है बहुत व्डा कट होगा सा उधर देवीदयाल जी कि 79 79 80 के नेड़े पहुँच गए बाबा जी कि मेरी 84 साल लग गया 84 साल 80 साल वाले बजुर्ग 55 साल तो ताड़ी माँ बोली खोई है 1 नवंबर 1966 तो पर तुही क्या दीवा भी जगावे भांबड़ भी मचावे इन्नी ताकत कितों आ रही 84 साल देखो मैं तो दीवा बालिया बलदा रख्या झखड़ के बीच दीवा बालना भी बड़ा औखा पर अज दिख रहा हूँ 5-4 साल से भी वह दीवा नहीं मसाल बन गई मेरे बेटे ने सुखजीत ने कहा भी ये हुण भांबड़ भी बनूगा यह तो सोची समझी साजिश है सरकारां की सरकारां नूं काबू करना जिहड़ा किसानी अंदोलन छिड़िया था इसने मैनूं समझा दिया थोड़ा जिहा होर ज़्यादा समझा दिया पहला भी साढ़े दिल कोई डरने वाले नहीं हैं अपना हक तो हमें लेके ही हटना हक लेने वास्ते जरूर टाइम भी लगे करता और बाकी तकलीफा भी होनिया हर एक जोखम झलने वास्ते हूँ हमें तैयार होए हुए हैं गिरफ्तारियां भी दोगे इन्हों जे इन्होंने होर माते कुछ ज़्यादा कराना होया इनकी नीत है जी मानू दिख रही है वो भी फिर मानू तैयार होना पेगा और तैयार हैं हम तो तैयार हैं बाकी पंजाब जेडे की राजधानी हैगी मैं तो एक बारी एक सैमीनार के बीच उत्थे सिद्धू का स्थानक सरकार का मिनिस्टर था उस वक्त उन्हें खासा वह करया था मैं उसनों सीधा कहा था भी तू बहुता ना बोल पंजाब अज बिना सिर ते धड़ है पंजाबियों ने समझ लेना चाहिए भी थारा सिर नहीं है सिर सारा खो कर रख्या वा सेंटर ने हाँ राजधानी सारी खोल ही सिर है जोड़ा वो खो कर रख्या वा उसते बड़ी गल यह है कि सिर के बीच जोड़ा दिमाग है बोली है वह भी सारी खोली इस वास्ते ये हमारा चैलेंज भी है उन्होंने पंजाबी सरकार और सेंटर सरकार खास करके भी ये धक्के रोज़ नहीं चलने पिछे दमें धक्के करके देख ले मूँह की खानी पई है हूँ फिर खानी पेगी मूँह की खाने पेगी फिर दोबारा सुखजीत होना गुजर सुखजीत जी जिमें गल आ रही है भी फाइट करा लड़ाई लड़ा ये सरकार दलों ने जो थोड़ी पंजाब सरकार जी है वह गूंगी बनी है 55 साल तो पंजाब का मुख्यमंत्री अंग्रेजी सहु चुक के वे वे तू कहें दुखांत पा रहा कि पंजाब सरकार की मदद तो बिना तो ही ये मोर्चा जित लोगे देखो पंजाब सरकार को भी जगाव जी तुम्हें कहा भी वो अंग्रेजी करता से अद्धा हालात भी कहे जे बन गए जिन्हें जिन्हें गल कही से भी अंग्रेजी तुम पंजाबी घग्गर तो पार नहीं कर सकते हूँ मैं लगता हूँ पटियाला ही पार करना औखा हो जाना सो यह हूँ होंगे जोड़ा साढ़े ना पंजाबियों धरोकम आएगा एक दिन वो हालात बनने गए वो राजा तो भिखारी बनूगा ही बनूगा बाकी रही गल है जी असी पंजाब सरकार भी इस लवेंगे क्योंकि वह जिन्हें बाबा जी ने कहा भी बिना सिर तो थोड़ा पंजाब भी हो बिना सिर तो हाँ तुम थोड़ा सिरे गल उ भी साड़ी मानसिकता उत्ते पई है असी करे कुछ नहीं सके अज तक पंजाबियों ने इन्ने साल आजाद होए नूं असी खटिया की है जी साडे बच्चों अज उक्रेन च रुलना पै रहा क्योंकि साडा जिहड़ा सिर है साडी राजधानी वह गिर भी रखी पई है असी अपनी असी सोचण शक्ति रही नहीं साडे लीडरां च नहीं है साडे पंजाबियों च नहीं है पर आने वाला टाइम है जी लोग जाग रहे हैं और जागणगे
और पंजाबी मंच का ये पूरी साडे बजुर्ग है ने साडे थोड़े वर्गे होर बहुत सारे साडे नाल जुड़नगे तो असीं जरूर पंजाबी लीडरां नूं भी जगावे पंजाब गौरमेंट नूं भी जगावांगे और उन्हों नाल लेके फिर सेंटर नूं। जे आपां चंडीगढ़ की सियासत की गल करिए सियासत इस ढंग नाल बन गई है भी वह भी पंजाबियों तो भी होनी हो गई है पंजाबियों की चंडीगढ़ की सियासत भी वो गल नहीं रही। जो चंडीगढ़ च भी सियासी प्लेटफार्म तो ताड़ी आवाज़ जी उन्नी बुलंद नहीं गई पंजाब सरकार वैसे तुहानू भुली पई है ये की करोगे ते देखो नहीं यही गल नहीं जी असी पिछे देखते सी पिछला जिहड़ा नगर निगम का चुनाव होया सी उस ते देखिया भी उस ते साडी किसी ने पंजाबी सौं मैं इक दुक्के ने चुकी है पर इस वारी असी देखे जी पंजाबी जागे ने किते ना किते पंजाबी पिंडां चों जिवें साडे गुरचरणजीत सिंह बहुत पंजाबी आए ने जिन्हें 15 चों पंजाबी सौं चुके सानूं इह बड़ी वड्डी गल है। ठीक है कुछ हिंदी चुकन वाले हैं कुछ अंग्रेजी वाले भी हैं अंग्रेजी वाले ने इह कीहड़ी पार्टी तों जित्ते ने इह भावें कांग्रेस तों जित्ते ने जी पर कांग्रेस चंडीगढ़ की कहती है भी चंडीगढ़ पंजाब नूं नहीं मिलना चाहिए पंजाबी की कभी गल की नहीं की माड़ी मोटी बीजेपी कहती चंडीगढ़ पंजाब नूं नहीं मिलना चाहिए आम आदमी पार्टी कहती चंडीगढ़ पंजाब नूं नहीं मिलना चाहिए चंडीगढ़ दे जूंट फिर गुरचरणजीत सिंह कल्ला की करूगा नहीं करनगे जी यह जो गुरचरणजीत सिंह होर पैदा करांगे आने वाले समय चाहे कांग्रेस है जे कांग्रेस नूं अज सबक सिखाया हुआ जी कांग्रेस कहती सी भी हाँ असी इत्थे पंजाबी नूं उन्होंने गल नहीं करी पर अज कांग्रेस कुड्ढे लैन लगी पई आने टाइम बीजेपी लगेगी जे आप भी यह जे काम करूगी तो आप इत्थे आप तो शुरुआत है जी उज मैं तो यह कहना भी तुम घट्टो घट्टे साढ़े पंजाबियों का हक नहीं मार रहे तुम पंजाबी माँ बोली ने तोड़ के सोचो भी तुम अपनी हिंदुस्तान दो जोड़ा हिंदुस्तान को आज़ाद करने वाले पंजाबी हैं ये मैं सारे चाहे कोई भी साड़ी गल सुन रहा थोड़े माध्यम राही जिहड़े कहिंदे ने पंजाबी माँ बोली नूं असीं पिछे छड़ दांगे सिर्फ वोट बैंक वास्ते सारा पंजाबी माँ बोली नूं पिछे करके होर बोलियां नूं मूहरे लियावांगे तां उन्हां नूं इह सोच लेना चाहिए भी तुहानूं पंजाबियों ने इत्थे जे आज़ाद अज हिंदुस्तान है तो पंजाबियों की बदौलत है इस करके साड़ी माँ बोली ये साड़ी ये कह लो भी बद असीस भी होगी सानू जे तुसीं इह ना करे लेकिन ये गल जिहड़ी राजनीतिक तौर पर असीं जगाऊंगे जी आने वाले टाइम जी अज साडे 15 कौंसलर पंजाबी हैं तो आने वाले टाइम असीं होर हमला मारांगे भी 25 तो 30 हो जाण ते ताकि सारे पंजाबी हो जाण फिर यह प्रशासन की करूगा की यह जिहड़ियां थोड़ी पार्टियां की करनगियां जदों कौंसलर जाके डंडा देणगे चाहे वह पवन बंसल है चाहे वह किरण खेर है कोई भी है चाहे वह आप देने उन्होंने जाके जब डंडा देणगे भी असीं पंजाबी हाँ असीं पंजाबियों ने चुन के भेजे चाहे कई भी साडी माँ बोली पंजाबी इत्थे लागू करो। सो अज तुहानूं इह दसण दा इह जतन कीता सी पर्दे दी गल विच भी पर्दे दे पिछे चंडीगढ़ विच की वापर रहा ते नाले तुहानूं इह दिखाउणा चाहुंदे सी भी असल चंडीगढ़ की है असल चंडीगढ़ है साधु सिंह जिहड़े सारंगपुर के साबका सरपंच ने जिन्हां दीआं जमीनां भी खोईआं ते जिन्हां दी मां बोली भी खोई सुखजीत सुखा जिहड़ा हल्लो माजरे का किसी वेले सरपंच सी उन्हां ने अजाड़े भी झल्ले तो अपनी माँ बोली खोंदी भी देखी तो इस तरह देवी दयाल जी इस तरह जसविंदर कौर यह सारा दसन का यतन ये कर रहे भी ये असल मालक ने चंडीगढ़ के असल मालकां की त्रासदी तुहानूं दसना चाहुंदे सी भी जिहड़े चंडीगढ़ के जद्दी असल पंजाबी मालक ने वो अपनी माँ बोली नूं बचाउण लई कुरलाटां पा रहे ने और छोटिया छोटिया मीटिंगां करके एक दूजे दा दुखड़े रो रहे ने भी माँ बोली नूं किवें बचाउणा। सो किदां दा लगा तुहानूं असल चंडीगढ़ तुसीं आप ही ये प्रोग्राम करन तों बाद टिप्पणियां करियो।